सलाम पेश करते हैं उसके बाद जो शाम में इंशाअल्लाह पंजाबी कलाम पढ़ेगा बिल्कुल आसान कलाम पढ़ने की कोशिश करेंगे जिन्हें तो अपने अहबाब की समझ चल जाए तो सारे अहबाब मिल के अब तो अफ्रीका की मसाना पेश करो कुछ लिखी कलाम करने की कोशिश करें तो उसके बाद एक और कलाम उसके बाद इजाज़त तस्वीर मोहम्मद अरबी दी रब आए बना के तकदा दिया तस्वीर मोहम्मद अरबी रब आए बना के तकदा
मशहूर ज़माना का नाम बहुत सारी सारे की दुआ इस्तग़ासा है अपने नबी लजपाल के अंदर तमाम अहबाब मेरे नाम इस्लाम के अंदर शामिल हो जाओ कि लजपाल नबी जिक्र